आज घर के सारे पैसे और सोना चांदी छुपा कर रख देता हूँ, क्योंकि कल मेरा साला आने वाला है जो बहुत बड़ा चोर है। वो मेरे घर आता है और मौका मिलते ही कोने कोने में ढूंढने लगता है। फिर जो कुछ भी कीमती सामान मिलता है उसको चुरा लेता है और चुराने के बाद ले जाकर अपने बैग में रख लेता है। वो इतना बड़ा चोर है कि अगर पैसे को कहीं गाड़ ढांच कर रख दो तो वो उसे भी कुत्ते की तरह सूंघ सूंघ कर ढूंढ लेता है। मुझे उसको देखकर कुत्ते की याद आती है। ऐसा लगता है जैसे अगले जन्म में कुत्ता ही था, लेकिन इस बार ऐसा छिपा दे रहा हूँ कि वो कभी नहीं ढूंढ पाएगा। चलो अब इसको छिपा दिया हूँ। बेटा तुम पेपर में पास हो जाओगे, बस लाइक सब्सक्राइब करके माँ लिख दो।